अस्सलाम वालेकुम। आज का मौजू है खांसी और दमा। खांसी तो सर्दी है, खान पीन की वजह से है, या फिर नज़ला जुकाम की वजह से है। खांसी तो इस वजह से भी हो जाती है, लेकिन दमे की बीमारी जो है वो फेफड़े खराब होने से, किडनियों में इन्फेक्शन होने से, किडनी खराब होने से और फेफड़े खराब होने से होती है। तो आज का मौजू है खांसी और दमे को लेकर। कैसी भी खांसी हो, चाहे सूखी खांसी आती हो, लोगों को, बहुत से लोगों को ना फंदे वंदे लगते हैं, ऐसे करके खांसी उठ रही, सूखी खांसी उठ रही, दम सा घुटता है। एक तो इस तरीके की खांसी, एक खांसी आती है तो बलगम आता है। कैसी भी खांसी हो, चाहे वो सूखी खांसी हो, चाहे वो बलगम वाली खांसी हो, चाहे वो दमे दमे की बीमारी हो, कैसा भी दमा हो, कितने भी साल पुराना दमा हो, लेकिन अल्लाह ने चाहा, अल्लाह के रसूल ने चाहा, ख़त्म हो जाएगा। ये दवा जो है खांसी और दमे के लिए है। और उसके साथ एक ये दवा है, इसको आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम लेना, उसे भी आधा चम्मच सुबह, आधा चम्मच शाम लेना है। एक हम सिरप बनाते हैं, सारी जड़ी बूटी मिला के, वो 1 चम्मच से लेके 1.5 चम्मच गुनगुने पानी में लेना है तीनों टाइम। तो कैसा भी दमा हो, कैसी भी खांसी हो, चाहे वो सूखी हो, चाहे वो बलगमी हो, चाहे सांस फूलती हो, कैसा भी हो, वो ठीक हो जाएगी। और हर वीडियो इस पर डाली है मैंने। कैंसर के लिए भी है, दमे के लिए भी है, मर्दानी ताकत के लिए भी है, बालों के लिए भी है, गंजेपन के लिए है, बहुत सी बीमारियों के लिए वीडियो डाली है। बच्चे जिनके नहीं होते हैं उनके लिए भी वीडियो डाली है। और इस समय सर्दी का मौसम है, शाम को गुनगुना पानी जरूर लें सोते टाइम। अपना ध्यान रखें। लहसुन, अदरक, प्याज 50-50 ग्राम ले लें और तीनों चीज़ों को कुचल लें सिल पे, और कुचल के 1 लीटर पानी रखें। जब आधा लीटर रह जाए तो उसे उतार लें, और उसे उतार के 1-1 कप पानी लें, उसमें 2-3 चम्मच शहद डालें और हल्के हल्के गुनगुना गुनगुना पिएँ। तो अल्लाह ने चाहा जो सर्दी की जो भी बीमारी हैं, इससे आदमी बचा रहेगा। पैरालाइस है, हार्ट अटैक है, ब्रेन हेमरेज है, पेट खराब नहीं होगा, बहुत सी चीज़ें, बाल नहीं गिरेंगे, महिलाओं को जो दिक्कतें हो जाती हैं, बहुत सी दिक्कतें हैं, वो नहीं होंगी। जिस्म में दर्द, सुस्ती जो उठने में होती है सुबह में, वो नहीं होगी। तो इस तरीके की बीमारियां नहीं होंगी। तो इसे ज़रूर लें और संपर्क करें। इब्राहिम अलवी, मोहल्ला जोगी नवादा, पुराना शहर, बरेली, बड़े कब्रिस्तान के पास।